एक नहीं बैठ जाए। उतना रोड नहीं पकड़ पाएंगे। फटाफट जाए, स्टार्ट कर दे। बिल्कुल ये कमर पीछे का शीशा उतार अभी नहीं बिल्कुल स्टीयरिंग पर चलाना नहीं, गाड़ी चलाना नहीं, स्टीयरिंग पर खींचो। ये बना सभी गाड़ी ध्यान खींचो। और बंदे भी चला दे साथ में खींचने के लिए, सारे खेलने में चले जाओ। आप लोग सब जहाँ से हट जाए, गाड़ी किस तरफ आएगी? सारे आगे से हट जाइए। एक मिनट यार, सीढ़ी लगा, एक और रास्ता बांध देते हैं। और थोड़े से बंदे अंदर भेजिए, ज्यादा बंदे खड़े हो तो थोड़े और बंदे अंदर भेजिए। क्या बांध जा दो, और बंदे अंदर चले जाएंगे ना। भाई ये सूरत हाल है जा रहा है फैसल की। पूरी तरीके से आंधी चल रही है, सारे बाइकर्स लेफ्ट साइड पे रुक गए। बहुत बुरा हाल हुआ पूरे शाहरा फैसल का। ये आप रोड देख सकते हैं, कुछ भी नजर नहीं आ रहा है बाइकर्स को। करंट सिचुएशन और शाहरा फैसल, भरपूर आंधी, ये आप लाइन पे देख सकते हैं। तमाम हजरात से गुजारिश है, बहुत एहतियात से बाइक में चलाएं। गाड़ी है ना, आई ना। या खैर